बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसूची नुआ अपडेट। बात्यार रूप नेला अवपात समुद्र बल गोटाई भीषण रूप नेउछि बात्या आगको पाद बढ़ाऊछि बात्या सित्रांग आज नेब अति भीषण रूप राति बदली पाग प्रबल वर्षा सह बहिब पवन ओडिशा रे खसी होई बांग्लादेश मुहाइब बात्या सित्रांग आज 4 जिले में अति भीषण वर्षा नहीं सतर्क सूचना कालीठू बढ़ वर्षार परिमाण। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुंत आज ताजा खबर तेज यहाँ नहीं कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन आज भिडियो आपण मैंने जानीपारे ता पूर्व वीडियो गोटे लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मान भिडियोटी को शेयर करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी आमर ये चैनल को सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता तेज देशरू विदाय नहीं दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु एथिसह गतकाली बंगोपसागर में सृष्टि होता अवपात रविवार दिन अधिक घनीभूत हो सकाळे गभीर अवपात परिणत होता परवर्ती समय ताहा बात्या सित्रांग रे परिणत होइछे। रिपोर्ट लेखा दिया बेलू बात्या घंटा प्रति 11 किलोमीटर बेगरे उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी केंद्रीय बंगोपसागर में अवस्थान करिछे। तेबे परे यह मोड़ बदलाई उत्तर पूर्व दिगरे गति करी आसंता 25 तारिख में बांग्लादेश तिनकोना और सांदीप अंचल में उपकूल अतिक्रम करिबो पानीपाग विभाग पक्षर सूचना मिली। यार प्रभाव में आज राति उपकूल ओडिशा रे प्रबल वर्षा आरंभ हो। पुरी जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा और भद्रक जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा पर संभव रही है। 4 जिला को येलो वार्निंग जारी कर 24 अर्थात आज राति 25 तारिख में ओडिशार उपकूल दे बात्या अतिक्रम करने समय वर्षार परिमाण बढ़िबा सहित पवन भी बढ़िबो। तेणु 24 तारिख अर्थात आज राति 5 जिले में प्रबल वर्षा पर संभव रही है। ऑरेंज वार्निंग जारी कर से सब जिलागुड़िक है जगतसिंहपुर, कटक, केन्द्रापड़ा, भद्रक और बालेश्वर। यह सहित 25 तारिख में उत्तर उपकूल भद्रक, बालेश्वर और मयूरभंज जिले में प्रबल वर्षा सह तटवर्ती अंचल में घंटा प्रति 80 ରୁ 90 किलोमीटर एवं पवन वेग बढ़ी 100 किलोमीटर रहिबार आकलन करिछि पानीपाग विभाग। तेबे गोपालपुर, पारादीप, पुरी और धामरा बंदर पर विपद संकेत जारी कर पानीपाग विशेषज्ञ सुरेन्द्रनाथ पशुपालक कहते गत 3 दिन है राज्य में रातिर तापमात्रा किछि कमिछे। आसंता 2 दिन उपकूल में आंशिक मेघुआ पाग रहिबो। अभ्यंतर में पाग खराटिया रही पारे। 26 तारिख में उपकूल केतेक स्थान में सामान्य वर्षा हो पारे। बात्या जो 27-28 रे प्रबल वर्षा हेबो। बात्या जो उपकूल समेत सारा राज्य में वर्षा बल संकेत मिलुछे। तेज अभ्यंतरीण उत्तर में 24 तारिख अर्थात आज उभय सर्वाधिक और सर्वनिम्न तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री कमिबो। 29 तारिख में पुणी 1 डिग्री कमी तापर 2 दिन अपरिवर्तित रहिबो। तेबे अभ्यंतरीण दक्षिण में 25 तारिख सुधा सर्वनिम्न तापमात्रा 1 डिग्री कमी 27 तारिख पर्यंत अपरिवर्तित रहिबो। आसंता 25 तारिख राज्य को उत्तर भारत उत्तर पश्चिम पवन बहिबा जोगु तापमात्रा कमिबो। अपरपक्षे चलित वर्ष देश में मौसुमी वायु प्रभावित स्वाभाविक ठारू अधिक वर्षा हो जाइछे। तेबे गत सेप्टेम्बर 29 रु राजधानी दिल्ली मौसुमी विदा नहीं थिला। केवल सेप्टेम्बर मासरे उत्तर उत्तर पूर्व पूर्वांचल राज्यगुड़िक 6% अधिक वर्षा होइथवा पानीपाग विभाग आकलन करिछे, जहाँ उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड में सृष्टि होता न्यूनटा स्थिति को भरणा करिबारे सहायक होइछे। साधारणतः अक्टोबर द्वितीय सप्ताह सुधा दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु समग्र उत्तर पश्चिम उत्तर और इंडो गैंगेटिक समतल अनेक अंशरू दूरे जाए। ओडिशा रे मध्य अक्टोबर 21 रे संपूर्ण भावे विदाय नहीं मौसुमी। तेबे एबे सारा देशरू दक्षिण पश्चिम मौसुमी विदाय नहीं बेले चलित वर्षर मौसुमी ऋतु शेष होइछे। अन्यपटे आसंता काली राज्यर उभय दिन और रातिर तापमात्रा रे ह्रास घटिब और ठंडा पड़वा आरंभ होइजो बोली पूर्वानुमान करा जाउछे। तेबे एथिरा वर्तमान बड़ अपडेट पानीपाग को नहीं आगक नुआ अपडेट पई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एक नुआ भिडियो रे से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।